अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अली वट्टू तो तुसी देखते पे हो जो मेरा यूट्यूब चैनल ते अज असीं तुहानूं दिखाना है जी ब्लैक इंजन चक्की ते ना लाया है जी। फिलहाल पेंजा वगैरह इस तरह की चीज़ा सारिया इस्तेमाल करते हैं। तो अज असीं तुहानूं दिखाने जी इंजन किस तरह वर्क करता है, किस तरह काम हो रहा है जी माशाअल्लाह। जिन्हें देसी गाड़ी कंडे का लाया देख सकते जी। जी भाई तेल करता भी है। बंदा मुझे तेल ला रहा है खड़ी है भाई रखिए।